एंड वेलकम टू द करंट अफेयर्स बेस्ड ऑन द हिंदू एंड आई एम कुश पांडे. आप सबका स्वागत है हमारे खास शो में जो फोकस करता है ऑन ऑल द हेडलाइंस दैट मैटर फ्रॉम द लीडिंग डेली ऑफ इंडिया दैट इज द हिंदू. नाउ बिफोर स्टार्टिंग दिस पर्टिकुलर वीडियो लेट मी जस्ट गिव यू अ बेसिक आइडिया टू ऑल द पीपल हु मे नॉट हैव प्रॉपर साउंड. वेल फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू अपडेट योर यूट्यूब एंड इफ यू हैव अपडेटेड योर यूट्यूब and still the problem persists, you should open this particular video, this particular YouTube on the Chrome browser. आप Chrome browser open कर सकते हैं, वहाँ पर इसकी कोई दिक्कत नहीं है. So it's a warm welcome. It is a Thursday and we welcome you all again to this particular show that is the Hindu show. Now to all the new viewers or to all the people who've joined us late this week, well, this show focuses on three things. Number one, first we discuss the headline directly from the paper, that is the Hindu. Number two, we discuss those headlines through the static and Hindu shorts, that is the most precise and the concise version possible of the headline. And third, if possible, we discuss it through the quiz section. So without further ado, let's now start with the headlines, guys. Par usse pehle aaj aapko dikha de aaj hamare newsmakers kaun kaun se hain. What are the newsmakers, guys? Let's show you those names and those people. The first individual, his name is Amartya Sen. Yes, he is a Nobel laureate. इन्हें Nobel Prize मिला था 1998 में in 1998 and censor board ने इनकी जो एक documentary है उसके ऊपर उठाया है objection and that objection has and that objection is on his book that is the argumentative Indian and that book was written by Mr. Amartya Sen. I'll again repeat for the last time, guys, to anyone who is having a sound problem, kindly open the Chrome browser and मैं चाहूँगा कोई aspirant comment में लिख दे कि Chrome open कर लो, दिक्कत solve हो जाएगी ताकि बाकी लोग उस sound problem को यहाँ पर issue कोई create ना करें. So that is the first newsmaker, guys. Next आते हैं. Next we have a famous individual of India. Yes, it is Mr. Urjit Patel. Now he was in the parliament discussing about what is the total calculation of the notes that have been demonetized and how many notes have been printed. उसको लेकर यहाँ पर बात की गई थी. उन्होंने कहा कि RBI buying more note counting machines so that they can count the demonetized notes. उनकी बात यहाँ पर की गई. ये second यहाँ पर headline है. Then let's come to the third part, guys. The third part that we have is China sends troops to its first overseas military base in Djibouti. China is trying to be aggressive. China कोशिश कर रहा है अपने जो एक military stance को है उसको आगे बढ़ाने के लिए, उसको aggressive करने के लिए. इसलिए जो उसका military base है Djibouti में, वहाँ पर उसने अपना पहला एक military base, एक troop भेजा है. That is for a first for the Chinese country. तो जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा भी हुआ है. Then let's come to the fourth headline, guys. And the fourth headline is Swam Query. Yes, remember this name because he is going to be a very big tennis player, a very famous tennis player, because he has defeated Andy Murray in the quarterfinals of the Wimbledon. Now he had already defeated Djokovic in the previous version, but now in this particular tournament he has defeated the world number one Andy Murray and is now in the semi-final. बड़ी खबर ये नहीं है, बड़ी खबर ये है कि जो टॉप फोर हैं जिसमें एंडी मरे आते हैं, रफाल नडाल आते हैं, जोकोविक आते हैं एंड फेडरर आते हैं, ओनली फेडरर इज लेफ्ट in the Fab Four or in the top four ranking players to be in the semi-finals of this particular event. Troop मतलब होता है आपका होता है military का एक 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 group जो कि गया है उस particular base पर. तो ये हमारी यहाँ पर चार newsmakers हैं. Number one, Amartya Sen. The question could come on his documentary. The documentary's name is Argumentative Indian. The book is also on the same name, that is Argumentative Indian. Then we have Urjit Patel. In pe sawal nahi aayega. Sirf yaad rakhiyega ki RBI governor is Urjit Patel. Third, we have China sends troop. Well, the question that could only come would be that China has sent its first overseas troop to which country? किस पर्टिकुलर देश में चाइना ने पहली बार अपना एक मिलिट्री बेस में ट्रूप भेजा है, ग्रुप भेजा है, वो है आपका द कंट्री इज डिजिबूटी. रिमेंबर द कैपिटल एंड करेंसी ऑफ दिस पर्टिकुलर कंट्री एज वेल, दैट इज डिजिबाउटी और इट इज डिजिबूटी. एंड देन वी हैव द लास्ट वन, दैट इज सैम क्वेरी. रिमेंबर द नेम, ही इज सैम क्वेरी हु हैज बीटन एंडी मरे. सैम क्वेरी इज द फर्स्ट अमेरिकन आफ्टर एंडी रॉडिक to be in the semi-finals of a Grand Slam, especially of to be in the semi-finals of the Wimbledon, that is for the very first time after Andy Roddick. तो ये हमारे चार newsmakers हैं. Now let's show you the headlines. अब headline दिखाने से पहले let me just give you an idea. आज की जो headlines हैं, there are 17
और 18 नंबर, तो करीब करीब 17-18 आज हेडलाइंस हैं। तो भाई मैं चाहूंगा आपका फोकस, दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट डेज फॉर मास्टरी करंट अफेयर्स दिस मंथ, बिकॉज टुडे वी हैव अराउंड 17-18 हेडलाइंस गाइस। सो आई होप एवरीबडी इज नाउ ऑल सेट फॉर मार्किंग एंड डिस्कसिंग द हेडलाइंस। आई ट्राई टू बी एज फास्ट एज पॉसिबल, बट यू हैव टू सपोर्ट मी गाइज इन दिस पर्टिकुलर डिस्कशन। आई होप एवरीबडी वो सपोर्ट मी वाइल वी आर डिस्कसिंग दीज हेडलाइंस। सो हेडलाइंस आर 1, 2, 5, 7, 10, 12, 13, 15 and 18, दीज आर द पेज नंबर्स गाइज। अमित पंत, बात समझो ध्यान से, एंडी रॉडिक वो आखिरी अमेरिकन थे जिन्होंने जो पहुंचे थे सेमीफाइनल्स में, अब पहुंचे हैं सैम क्वेरी। यहां पर एंडी रॉडिक और एंडी मरे की बात नहीं हो रही है। ओके, सो नाउ लेट्स कम बैक, दीज आर द पेज नंबर्स गाइज, एंड नाउ लेट्स स्टार्ट विद दीज हेडलाइंस। सो लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट हेडलाइन गाइज, एंड द फर्स्ट हेडलाइन दैट वी हैव इज, दिस इज द हेडलाइन, इंडिया चाइना ट्रेड टॉक्स डेडलॉक्ड। हेडलाइन है इंडिया चाइना ट्रेड टॉक्स डेडलॉक्ड। नाउ डेडलॉक मींस नो प्रोग्रेस। सो जो एक व्यापार वार्ता है भारत और चीन के बीच, उसमें कोई भी अब प्रोग्रेस, कोई भी यहां पर बढ़त नहीं मिली है। देयर इज नो प्रोग्रेस इन द इंडिया चाइना ट्रेड। वापस स्क्रीन पे आ जाए। नाउ इफ देयर इज नो प्रोग्रेस इन इंडिया चाइना ट्रेड, देन व्हाट इज द करंट स्टेटस। अगर भारत और चाइना में ट्रेड में कोई भी प्रोग्रेस नहीं हुआ है, देन व्हाट इज द करंट स्टेटस। तो एक बार आपको स्क्रीन पर दिखा भी दूंगा, देखिए यहाँ लिखा भी हुआ है, आप देख सकते हैं कि इन टर्म्स ऑफ नो प्रोग्रेस, चाइना हैज नॉट अलाउड द एक्सेस ऑफ इंडियन राइस, अनार दैट इज पोमोग्रेट, ओकरा एंड बोवाइन मीट, बिकॉज देर हैज़ बीन नो डिस्कशन ऑन ट्रेड। तो यहाँ देख सकते हैं कि भारत जो व्यापार करता है, इंडिया विच एक्सपोर्ट्स द इंडियन राइस, पोमोग्रेनेट, ओकरा एंड बोवाइन मीट टू चाइना, उसको लेकर एक्सेस नहीं दिया है चाइना ने भारत को। अगर भारत, अगर चाइना ने ऐसा किया तो ऐसी की तैसी इंडिया भी ऐसा करेगा। देखिए लिखा भी हुआ है कि इंडिया हैज नॉट अलाउड द इम्पोर्ट्स ऑफ एप्पल, पियर, मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स फ्रॉम चाइना। तो आप देख सकते हैं कि इन टर्म्स ऑफ द ट्रेड टॉक्स, सम गुड्स, सम आइटम्स विच आर एक्सपोर्टेड बाय इंडिया टू चाइना, दे हैव बीन गिवन नो एक्सेस। सिमिलरली आप यहां देख सकते हैं, सम आइटम्स फ्रॉम चाइना हैव बीन नॉट गिवन एक्सेस टू इंडिया इटसेल्फ। उनके नाम एक बार देख लीजिएगा, इट इज़ एन इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। फॉर एग्जाम्पल इंडियन राइस, अनार, ओकरा एंड बोवाइन मीट्स, दीज आर नॉट अलाउड बाई चाइना टू एंटर, नॉट अलाउड बाई चाइना टू एंटर देयर टेरिटरी। सिमिलरली एज इन फ्रूट्स लाइक एप्पल, पियर एंड मिल्क प्रोडक्ट्स आर नॉट अलाउड बाई चाइना, बाई इंडिया टू एंटर इन टू इट्स टेरिटरी। तो यहाँ पर ये चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है, वापस स्क्रीन पर आ जाए। नाउ द ओनली थिंग इम्पॉर्टेंट, द ओनली फाइनेंशियल टर्म दैट कुड कम फ्रॉम दिस हेडलाइन, दैट टर्म गाइज इज ट्रेड डेफिसिट। सवाल जो यहाँ पर बनेगा वित्तीय तौर पर, इन टर्म्स ऑफ द फाइनेंशियल एस्पेक्ट, द क्वेश्चन वुड बी ट्रेड डेफिसिट। नाउ व्हाट इज अ ट्रेड डेफिसिट? ट्रेड डेफिसिट इज व्हेन द इम्पोर्ट्स आर हायर एंड द एक्सपोर्ट्स आर लोअर। जब भारत के अंदर इम्पोर्ट ज्यादा हो, मतलब हम चीजें अधिक खरीदें, द ट्रेड इज इनवर्ड एंड नॉट आउटवर्ड्स, दैट लीड्स टू अ ट्रेड डेफिसिट। ओकरा इज अ टाइप ऑफ आइटम, मोनिका शर्मा, उसको आप गूगल कर सकते हैं। दीज आइटम्स का मीनिंग नहीं आएगा एग्जाम, इसलिए हमने इसको यहां पर कोई दिक्कत की बात नहीं की है। ओके, सो दिस इज द इंपॉर्टेंट पार्ट। नाउ लेट शो यू द हिंदू स्टैटिक शॉट्स ऑफ दिस हेडलाइन। वी आर गोइंग टू हैव अ वेरी गुड टेम्पो गाइस, सो दैट वी कैन कवर द हेडलाइंस इन द ड्यू टाइम। लेट्स हैव द हिंदू शॉट्स एंड द स्टैटिक शॉट्स ऑफ दिस हेडलाइन। प्रिंस सूरी ओपन क्रोम ब्राउजर, समबडी सेल प्रिंस सूरी, टेल प्रिंस सूरी दैट टू ओपन द क्रोम ब्राउजर फॉर दिस पर्टिकुलर थिंग। ट्रेड टॉक्स हैव नो प्रोग्रेस इन इंडिया एंड चाइना, द चाइना साइड हैज गिवन नो एक्सेस टू इंडियन राइस, पोमोग्रेनेट, ओकरा एंड बोवाइन मीट। सिमिलरली इंडिया हैज नॉट गिवन एक्सेस टू एप्पल, पियर, मिल्क फ्रॉम चाइना। इससे क्या हुआ? इससे जो आपका ट्रेड डेफिसिट है, जो एक ट्रेड घाटा है, वो आपका बढ़ गया है। व्हाट इज ट्रेड डेफिसिट? द अमाउंट और बाय विच द कॉस्ट ऑफ अ कंट्रीज इंपोर्ट्स एक्सीड्स द कॉस्ट ऑफ इट्स एक्सपोर्ट्स, दैट इज व्हाट इज अ ट्रेड डेफिसिट। ये एक बैलेंस ऑफ ट्रेड का पार्ट है। अगर इसका उल्टे की बात करें तो इसका उल्टा यहाँ पर होगा, दैट इज ट्रेड सरप्लस। यहाँ बता रहे मुझे ओकरा मतलब होता है भिंडी, भिंडी इज माई फेवरेट सब्जी। ओके, वापस स्क्रीन पर आ जाए। आई होप दिस हेडलाइन इज प्रीटी क्लियर टू एवरी वन, इट इज लेडीज फिंगर ओकरा।
गया. ओके, नाउ लेट्स प्रोसीड टू द सेकंड हेडलाइन. बट बिफोर प्रोसीड टू सेकंड हेडलाइन, लेट मी जस्ट शो यू एन इमेज. दैट इमेज इज ऑफ एन इंडियन क्रिकेटर. यू हैव टू टेल मी हु इज इट. इज इट विराट कोहली? इज इट सचिन तेंदुलकर? इज इट एम एस धोनी? और इज इट समवन एल्स? लेट्स शो यू द इमेज. आई होप एवरीवन विल आंसर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन. लेट्स हैव दैट इमेज ऑन द स्क्रीन. एंड द इमेज इज, this is the image. Who is this cricketer? Yes, she is a female cricketer. She is the captain. She is the captain of the Indian cricket team, the women's Indian cricket team. What is her name? Well, her name is, she is Mithali Raj, and according to me, she is at par with Sachin Tendulkar in terms of the batting records, because unhone ek aur record yahan par banaya hai. Aaiye dikhate hain aapko wo record. वो रिकॉर्ड आपके सामने स्क्रीन पे आ जाएगा. दैट इज माइटी मिथाली. नाउ शी हैज बिकम द फर्स्ट एवर प्लेयर टू स्कोर 6,000 इंटरनेशनल ओडीआई रन्स, एंड शी हैज अ फैबुलस एवरेज ऑफ 51.5, व्हिच इज वन ऑफ द थ्री प्लेयर्स एवर टू हैव एन एवरेज ओवर 50. फॉर एग्जांपल, वी हैव मेग लैनिंग हु हैज एन एवरेज ऑफ 55.5, एंड देन वी हैव एलिसी पेरे हु हैज एन एवरेज ऑफ 51.3. सो शी इज perhaps द सचिन तेंदुलकर ऑफ द वुमेन क्रिकेट. और इफ आई से दैट सचिन तेंदुलकर इज द मिथाली राज ऑफ इंडियन क्रिकेट, ये हम यहां पर कह सकते हैं. सो वुमन पा इट इज दैट शी इज नाउ द लीडर, एंड शी इज द ओनली इंडिविजुअल, ओनली वुमेन्स प्लेयर टू हैव 6,000 ओडीआई रन, जो कि स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं. चलिए वापस आ जाए स्क्रीन पर. सो दिस इज द इंपॉर्टेंट हेडलाइन. याद रखिएगा कि विच इंडियन प्लेयर हैज बिकम द फर्स्ट एवर प्लेयर टू स्कोर 6,000 रन. द आंसर वुड बी, इट इज मिथाली राज. दैट इज अ वर्ल्ड रिकॉर्ड. ये एक विश्व कीर्तिमान है दोस्तों. चलिए अब आगे आते हैं. अब आते हैं हम अपनी थर्ड हेडलाइन पर. इसका कोई स्टैटिक शॉट्स नहीं है, क्योंकि ये सिर्फ एक ही हेडलाइन है कि जो 6,000 रन किसने बनाए हैं वो हैं आपका, दैट इज बाय मिथाली राज. नाउ लेट्स कम टू द नेक्स्ट हेडलाइन गाइस. आई अगेन रिपीट टू शमादिल अगरी, ओपन कर लो भैया क्रोम, वहां पर दिक्कत नहीं होगी. नाउ लेट्स कम टू द थर्ड हेडलाइन गाइस. एंड उसको दिखाने से पहले लेट मी गिव यू अ वर्ड. देर इज अ वर्ड, देर इज अ टर्म, अ करेंसी विच इज इन न्यूज, विच इज इक्वली फेमस एंड इक्वली इनफेमस. एक ऐसा करेंसी है जो कि प्रख्यात भी है और उसी मात्रा में कुख्यात भी है. दैट करेंसी इज बिटकॉइन. नाउ देर आए पर दुरुस्त आए इन इंडिया. सुनिएगा ध्यान से माई वर्ड्स इन इंग्लिश एंड देन इन हिंदी. इन इंडिया बिटकॉइन विच इज अ क्रिप्टो करेंसी, और इफ आई यूज द वर्ड डिजिटल करेंसी, दैट करेंसी इज नीदर लीगल नॉर इलीगल. ना तो उस करेंसी के बारे में हमारा स्टांस लीगल था और ना ही इलीगल था. मतलब उसको लेकर हम किनारे थे. वी वर एट द रोड साइड, वी वर द साइड वेज ऑफ द रोड. कि भैया हमें नहीं आइडिया कि व्हाट इज इट, बिकॉज वी वर कन्फ्यूज्ड. स्पेशली द गवर्नमेंट वॉज कन्फ्यूज्ड वेदर टू मेक इट अ लीगल करेंसी, लीगल एंटिटी, और टू मेक इट एन इलीगल करेंसी. नाउ डेवलपमेंट हैज कम. According to the government of India, Bitcoin should be under the regulation of SEBI. जो हमारा SEBI है, जो कि कैपिटल मार्केट का रेगुलेटर है, Bitcoin को कहा गया है, and this is a surprise guys, कहा गया है कि Bitcoin should be under the regulation of SEBI in India. इंडिया के अंदर जो रेगुलेशन होना चाहिए Bitcoin का, वो किसके अंदर होगा? वो होगा आपका SEBI के अंदर. अब मैं बता दूं आपको एक स्टेटमेंट Bitcoin क्या है. Bitcoin is a digital currency which has no international regulator. It takes place from one side to the other side. For example, A sends rupees 100 to B. Nobody has an idea who has sent the money to whom and what is the amount. Basically, this particular currency is transferred through the help of codes. कोड्स को एनक्रिप्ट किया जाता है बाद में बाय द रिसिपिएंट, सो दैट ही नोज व्हाट इज द अमाउंट ट्रांसफर्ड. सो बेसिकली इट इज अ डिजिटल करेंसी विच यूजेस कोड्स फॉर ट्रांसफरिंग ऑफ मनी, फॉर ट्रांसफरिंग ऑफ फंड्स फ्रॉम वन प्लेस टू द अदर. एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होता है, जो कि होता है एनोनिमस, छिपा होता है. इसमें जानकारी नहीं होती इंटरनेट पे कि कितना पैसा ट्रांसफर हुआ और कहां से कहां ट्रांसफर हुआ. द ओनली थिंग दैट इज मेंशनड इज दैट देर इज अ डेटाबेस दैट कीप्स अ रिकॉर्ड ऑफ ऑल दीज ट्रांजेक्शन. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं आपके लिए, ध्यान से गाइस सुनिएगा ध्यान से. बिटकॉइन इज अ डिजिटल करेंसी इन विच the transfer of funds takes place from one to the other online. Now
on the transference, on the transfer, nobody has an idea from which source to the other source the transfer is taking place. Similarly, the transfer of funds, information of that transfer is not given to anybody. The only thing that is kept as a data is the transfer of funds. That is kept as a database on the internet. Uske alawa yahan par koi aur cheez nahi hai. To ek bar aapko screen pe dikha de the headline. Headline rahi aapke samne, Bitcoin trade may come under SEBI. Ye hamari yahan par headline hai. Now let's show you the slide of this particular headline, that is Bitcoin trade may come under SEBI. Let's have this particular headline. I hope the tempo is good, guys. Now Bitcoin regulation is taking place. This is a virtual or a cryptocurrency. Iska regulation isliye kiya ja raha hai taki it should be under the GST. If it would be regulated, then hum GST ko yahan par apply kar sakte hain. The regulator for this particular currency is SEBI. Now according to the government, the Bitcoin would be treated similar to a gold sold online. मतलब जैसे आप गोल्ड को ऑनलाइन सेल करोगे उसी लिहाज से आपका यहां पर जो बिटकॉइन है उसको भी सेल किया जाएगा. एंड बिकॉज द गोल्ड ट्रेड इज अंडर SEBI, सिमिलरली जो बिटकॉइन ट्रेड है वो भी आपका कहाँ आएगा, दैट वुड बी अंडर SEBI. आई अगेन रिक्वेस्ट सम असम एस्पायरेंट और या फिर हम अपने खुद से लिख दें कि भाई क्रोम पे ओपन कर लो, अगर दिक्कत हो रही है इट इज परफेक्टली फाइन. ओके मैं फिर से रिपीट कर दूँ आपके लिए, Bitcoin shall be under regulation of SEBI. Bitcoin is a virtual or a cryptocurrency, number one. Number two, its treatment would be similar to gold. It would be treated as a gold transfer. Now we all know the gold trade is under SEBI, so the Bitcoin is also under SEBI. Now aisa kyun kiya gaya? The reason is to promote formal tax and to minimize its illegal usage. देखिए स्क्रीन पे लिखा भी हुआ है कि बिटकॉइन क्या है. बिटकॉइन इज अ डिजिटल करेंसी विच अलाउज ट्रांजैक्टिंग पार्टीज टू रिमेन अनोनिमस हिडन वाइल कन्फर्मिंग द ट्रांजैक्शन इज अ वैलिड वन नॉट ओन्ड और कंट्रोल्ड बाय एनीबॉडी, गवर्नमेंट और प्राइवेट. एग्जाम्पल इसके हैं बिटकॉइन, इथेरियम एंड रिपल. ये यहाँ पर इसके ऑप्शन हैं जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं. क्रोम ओपन करें, यूट्यूब ओपन करें, वहां पर चैट का ऑप्शन आएगा. परेशान ना हो बिल्कुल आप, डू नॉट गिव दिस एक्सक्यूज. सो आई होप ये क्लियर हो गया होगा आपको कि व्हाट इज द बिटकॉइन ट्रेड में कम अंडर SEBI. सो आई होप दिस इज क्लियर टू एवरीवन. अगर कोई सवाल है आपके आप लिख दे हमारे कमेंट्स में. वील डिस्कस बिटकॉइन इन डिटेल इन द लेटेस्ट शो बिकॉज वी हैव अनदर हेडलाइन ऑफ बिटकॉइन, वहां डिस्कस इसको हम कर लेंगे. चलिए आगे बढ़ते हैं. Let's now proceed to our next page, guys. We are now on page number 2. We are now on page number 2, guys. This is the not page. Okay. Now, वापस स्क्रीन पे आ जाए. Anybody has an idea about a skill university? एक ऐसा विश्वविद्यालय जहां पर skill, कौशल को प्रमोट किया जाता है, कौशल के लिहाज से पढ़ाई होती है. एनीबडी हैज एन आइडिया कि इन विच स्टेट ऑफ इंडिया द फर्स्ट स्किल यूनिवर्सिटी हैज बीन सेटअप. भारत में किस स्टेट में आपका स्किल यूनिवर्सिटी का सेटअप हुआ है? क्या आप में से यहां पर किसी को इसका आइडिया है? वेल द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज इट इज द स्टेट ऑफ राजस्थान. राजस्थान में वो एक यूनिवर्सिटी है जो कि बनी है एक स्किल यूनिवर्सिटी. तो एक बार आपको स्क्रीन पर दिखा दें वो हेडलाइन क्या. हेडलाइन है यहाँ पर, पनवर सर टेक्स चार्ज एज द वाइस चांसलर ऑफ इंडियाज फर्स्ट स्किल यूनिवर्सिटी. भारत की जो पहली आपकी एक स्किल यूनिवर्सिटी है उसका चार्ज लिया है बाय मिस्टर ललित के पनवर हु वॉज अ फॉर्मर IAS. ही इज नाउ द वाइस चांसलर ऑफ दिस स्किल यूनिवर्सिटी. अगर हम इसका नाम की बात करें, इसका नाम देखिए लिखा भी यहाँ पर, इसका नाम है द राजस्थान ILD डिपार्टमेंट. इसका नाम लिखा हुआ है द राजस्थान ILD डिपार्टमेंट. ILD मतलब होता है, अगर मैं सही हूँ आप चेक कर लीजिएगा एक बार गूगल करके, दैट इज इंस्टीट्यूट ऑफ लेबर डेवलपमेंट. सो द फर्स्ट स्किल यूनिवर्सिटी दैट इज द राजस्थान ILD यूनिवर्सिटी. ILD स्टैंड फॉर इंस्टीट्यूट ऑफ लेबर डेवलपमेंट. दैट उनके बने हैं नए VC, उनका नाम है मिस्टर ललित पनवर. ही इज अ फॉर्मर IAS जो कि यहाँ पर एक बड़ी खबर है. सो नाउ लेट्स शो यू द स्टैटिक स्लाइड ऑफ दिस पर्टिकुलर हेडलाइन जो कि आपके स्क्रीन पर आप अभी देख भी पाएंगे कुछ देर के अंदर. एंड ये रही आपके सामने स्किल यूनिवर्सिटी द फर्स्ट एवर इन इंडिया इज इन राजस्थान.
The first vice chancellor of this university is Mr. K. Panwar. And this university's name is Rajasthan ILD Skilled University. The criteria for being a part of the university is 10 plus 2 and it is in Jamdoli, Rajasthan. So, Panwar sahab bane pehle VC aapke Rajasthan ILD Skilled University ke jo ki Bharat ki पहली कौशल यूनिवर्सिटी या कौशल विश्वविद्यालय है जो कि कहां पर है, यह आपका जमदोली राजस्थान के अंदर। आई होप ये हेडलाइन आपको समझ में आ गई होगी, दैट इज एन इंपॉर्टेंट हेडलाइन जो कि आप देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं ना, लेट्स प्रोसीड क्विकली टू द नेक्स्ट पेज गाइज। आई होप वी हैव कवर्ड गाइज अराउंड 4 हेडलाइंस, आप सबको वो हेडलाइंस कवर हो गई होंगी। वी हैव कवर्ड द इंडिया चाइना ट्रेड प्रॉब्लम, we've covered the bitcoin regulation, we've covered Mithali Raj's 6000 runs, and now we've covered Mr. Panwar becoming the VC, the first VC of the first skill university of India, that is the Rajasthan ILD University, jo ki kahan par hai, wo hai aapka Jamdoli mein. Chaliye aage badhte hain. Now we are on page number, let me just check, we are on page number 5. Now we are on page number 5 guys, and it is the south page. It is the south page guys, okay. And now my question to all of you, what is the capital of Andhra Pradesh? Andhra Pradesh ka capital kya hai dosto? Sawal mera yahan par ye hai. And the answer is, it is not Hyderabad now, it is Amravati. Now, Amravati is a new city that is being constructed in Andhra Pradesh. Uske liye kai videshi companiyon ke iska sahyog liya gaya hai. Now, one of the foreign companies has suggested design for its high court and also for its legislative assembly. Yahan agar hum baat kare, screen pe aapke abhi thodi der mein aayega, hum aapko dikhayenge ki in terms of the Amravati, foreign companies and as well as Indian companies are coming forward to set up and design the city. Now, according to a foreign company, there are 2 designs suggested for the High Court and also for the Assembly. Jo Vidhan Sabha hai wahan ka, uske liye bhi ek design ki baat ki gayi hai, suggest kiya gaya hai by a foreign company. To ye jo surkhi hai, that headline would focus on the design suggested, the design suggested by the company, also the changes done or suggested by the CM of Andhra Pradesh, Mr. Chandra Babu Naidu. So, ek baar screen pe aapko dikha de, wo headline kya hai? Ye rahi aapke saamne headline, guys. Andhra Pradesh Assembly building should be inspired by Kohinoor. Ye kehna hai the current Chief Minister of Andhra Pradesh, Mr. N. Chandra Babu Naidu ka. So, ek baar aapko dikha de, yahan cheeze important kya hai? Dekhiye likha bhi hua hai. We have a company that is Foster's plus Partners, if I'm correct. Yes, Foster plus Partners, it is a London based company. Unhone kaha hai ki they have provided designs for the Andhra Pradesh High Court and the Andhra Pradesh Assembly, jo ki yahan par aap dekh sakte hain. Agar yahan baat kare to dekhiye likha bhi hua hai ki according to them, the High Court should be designed in the form of a diamond. देखिए स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे कि अकॉर्डिंग टू द फोस्टर प्लस पार्टनर्स कंपनी, द डिजाइन ऑफ द हाई कोर्ट शुड बी लाइक अ डायमंड एंड दैट डायमंड शुड बी कोहिनूर. मतलब कोहिनूर के साइज से, कोहिनूर के एक शेप का, उसके एक पर्टिकुलर शेप का, दे शुड बी द हाई कोर्ट एज पर द फोस्टर प्लस पार्टनर. उनका मानना है कि द हाई कोर्ट शुड बी लाइक अ डायमंड इन द शेप ऑफ कोहिनूर. दैट इज पार्ट नंबर 1. पार्ट नंबर 2, अकॉर्डिंग टू देम the assembly should have a shape of a Buddhist stupa. आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि according to them, the shape of the assembly should be a Buddhist stupa. यहाँ मैं पूछूंगा कमेंट्स में भी कि how many of you are from Andhra Pradesh, because this is amazing news, because ऐसा अगर बनेगा तो बिल्कुल हम सब देखने जाएंगे कि भाई कोहिनूर जैसा आपका क्या है यहाँ पर बिल्डिंग. आप स्क्रीन देख सकते हैं कि Foster Plus Partners से कहा है कि they want design of High Court as a Kohinoor diamond and the assembly, the Vidhan Sabha, as a shape of a Buddhist stupa. वापस स्क्रीन पर okay, now that was suggested by Foster Plus Partners, but Mr. Naidu has suggested the other way around. Unka kehna hai ki agar aap kehte hain ki High Court bane diamond ki tarah, usko ulta kar dijiye.
the high court should have a size, should have a shape of a stupa, and the assembly should have a shape of kohinoor. तो यहां पर जो कहा फोस्टर प्लस पार्टनर्स ने उसको उल्टा कर दिया. What they've done is that according to फोस्टर प्लस पार्टनर्स, high court should be like kohinoor and assembly should be like stupa, but by the chief minister it is vice versa. The high court should be like a stupa and the assembly should be like a kohinoor. ये कहना है by the CM. उन्होंने उसका उल्टा कर दिया है. तो एक बार आपको दिखा दें स्क्रीन पर the important information of this headline with the static shots of kohinoor as well. देखिए आप देख सकते हैं स्क्रीन पर आंध्र प्रदेश के अंदर Foster Plus Partners ने कहा है the design for government buildings बताई उन्होंने अमरावती के लिए हाई कोर्ट शुड बी लाइक अ शेप ऑफ डायमंड लाइक कोहिनूर एंड असेंबली शुड बी लाइक बुद्ध स्टूपा बट अकॉर्डिंग टू द सीएम वी शुड स्वैप डिजाइन मतलब द कोहिनूर डिजाइन शुड बी फॉर असेंबली एंड द हाई कोर्ट शुड हैव डिजाइन ऑफ अ बुद्ध स्टूपा जो कि यहां लिखा हुआ है बुद्ध स्टूपा गाइस इज अ बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट That is much like जो मॉन्यूमेंट देखते हैं आप आपका राजगृह में है आपका इट इज़ इन कुशीनगर इट इज़ इन बोधगया इट इज़ इन सारनाथ वहाँ पर जो भी आपके मॉन्यूमेंट्स हैं बुद्धा बुद्धिज़्म के वो सब होते हैं आपके द स्टूपास इज़ वेल अब अगर हम यहाँ पर बात करें अबाउट कोहिनूर नाउ कोहिनूर इज़ अ लार्ज कलरलेस डायमंड इट वॉज फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम फाउंड इन कुल्लूर इन गुंटूर डिस्ट्रिक्ट जो कुल्लूर जिला जो आपका शहर है इन द गुंटूर डिस्ट्रिक्ट वहाँ पाया गया जिसके पहले ओनर्स थे वो थे द काकतिया डायनेस्टी एंड इट वॉज अक्वायर्ड फॉर द लास्ट टाइम एंड इट इज़ एट प्रेजेंट विद द ब्रिटिशर्स सिंस द ईयर 1849 यशवंत तरले स्टूपा मतलब बुद्धा मॉन्यूमेंट जो आपके बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स होंगे उनका नाम होगा बुद्धिस्ट स्टूपा तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको क्लियर हो गया होगा बिकॉज दिस इज द एग्जैक्ट टोटल डिटेल अबाउट दी हेडलाइन चलिए हम आगे बढ़ते हैं लेट्स नाउ प्रोसीड टू आर नेक्स्ट पेज गाइस आई होप यहाँ तक हमारा टेम्पो सही है ताकि हम आगे बढ़ पाएँ टू आर नेक्स्ट सेक्शन ओके After this, let's come to the next page, guys. One second. Yes. And the next page that we have is page number 7. Okay. Now, this is the nation page, guys, first of all. And how many of you have an idea about a very famous festival that is Onam. Onam, main maaf kijiyega if I'm pronouncing it wrong, but how many of you know about the festival that is Onam or Onam? My question is, in which state, kis rajya mein does the Onam festival celebrate? Kaun se rajya mein we celebrate the Onam festival? That is my question, guys. So, we are discussing now about Onam. The answer to the Onam It is celebrated in the state of Kerala. तो दिखा दें आपको स्क्रीन पर वो हेडलाइन क्या है हेडलाइन आपके सामने रही स्क्रीन पर Onam celebrations in Kerala from September 3. Now I'll proceed with this headline, but for that I need an image. वो आपके स्क्रीन पर आ जाएगी because that image बना देगी एक मौसम of this headline. It will create an environment of this particular festival. And I was one of the lucky few to witness this particular boat race in Kerala. And I hope and I also wish everyone does so once in a lifetime this particular boat race. And I also want my brothers and my friends from Kerala to comment कि आप केरला से हैं कि नहीं हैं. Because I love Kerala. Kerala is a fantastic state. So this is the image, guys. ये आपके सामने स्क्रीन पर है. This is basically a boat race that takes place in times of the Onam festival. Well, Onam festival is in fact the new year for the Malayali Hindus. एंड ये हमारी यहाँ पर हेडलाइन है तो अब आपको दिखा दे इसका स्टैटिक शॉट्स बिकॉज उसमें हमने बताया है आपको अबाउट ओणम अबाउट इट्स डिफरेंट डिटेल्स लेट्स शो यू द इमेज येस एलेपे मुन्नार दीज आर फैबुलस प्लेसेस ओके लेट्स हैव द इमेज लेट्स हैव द स्लाइड ओणम इज सेलिब्रेटेड इन केरला एंड द सेलिब्रेशन विल स्टार्ट फ्रॉम सेप्टेम्बर 3 नाउ ओणम इज अ हिंदू फेस्टिवल And it starts in the month of Chingam. Now, Chingam basically is a month in the Malayalam calendar. It generally falls between July and September or August-September. And it includes boat races, which is called as Vallam Kalli. Then it has tiger dances. Then it has flower arrangements.
इट इज़ बेसिकली अ फेस्टिवल दैट रिमेंबर्स महाबली जी, विष्णु जी, कश्यपा जी एंड परशुराम जी, एंड इट इज़ बेसिकली द न्यू ईयर डे फॉर मलयाली हिंदूज. आई वॉन्ट माई मलयाली फ्रेंड्स टू टेल मी इफ दिस इन्फॉर्मेशन इज़ करेक्ट. आप लिख सकते हैं इज़ इट करेक्ट, और इसमें कुछ करेक्शन हम करें, बिकॉज दिस आई वॉन्ट दी स्टेट्स द इन्फॉर्मेशन दी स्टेट्स टू बी रेक्टिफाइड बाय द पीपल हु आर फ्रॉम दिस पर्टिकुलर स्टेट. मुनमुन पाल, आप कोची में थे, कोची अगेन इज अ फैबुलस प्लेस. सो यहाँ स्क्रीन देख सकते हैं, दिस इज द इम्पॉर्टेंट डिटेल ऑफ द ओणम फेस्टिवल. नथिंग एल्स अपार्ट फ्रॉम दिस पर्टिकुलर थिंग विल कम फ्रॉम दिस हेडलाइन. इसका आप एक बार स्क्रीन शॉट ले लीजिए. चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं. लेट्स नाउ प्रोसीड टू द नेक्स्ट हेडलाइन गाइस. After this, let's come to page number 10. Okay. जैसे ही नाम लिया मुन्नार का, I have fond memories, so I digressed from the topic, but I'll continue to remain focused because these places are contagious to go, because these places you'll remember for a lifetime. Okay, now let's come to page number 10. On page number 10, it is the news page, guys. Okay. Okay. And the headline that we have is, it's a good thing, it's a practical thing done by the Supreme Court. And the headline is, no liquor ban for Arunachal and Andaman Nicobar Islands. According to the Supreme Court, all the national and some state highways, no liquor shops could open within the 500 meters range. 500 meter range tak, koi bhi aapka liquor ka shop open nahi ho sakta tha. हो सकता है एज पर द सुप्रीम कोर्ट. नाउ दे हैव गिवन लिवरेज, दे हैव गिवन दिस पर्टिकुलर रूल अ सर्टन रिलैक्सेशन. अकॉर्डिंग टू देम, दिस पर्टिकुलर बैन इज नॉट एप्लीकेबल फॉर स्टेट्स लाइक अरुणाचल एंड अंडमान. नाउ द क्वेश्चन वुड कम, इज और आर दीज स्टेट्स द फर्स्ट स्टेट्स विथ नो लिकर बैन? वेल नो. Before this, these states, that is Arunachal and Andaman, two other states, that is Sikkim and Meghalaya, those states also have no liquor ban, jo ki screen par bhi aap dekh payenge. So, ek bar screen par dikha dein aapko. Let's have the headline. No liquor ban for Arunachal and Andaman Nicobar Islands. Considering geographical quirks, quirks means challenges. Considering geographical challenges, they deserve parity with Sikkim and Meghalaya, observes bench. So according to Supreme Court bench, wo yahan par unhone kaha hai ki there should be no liquor ban in the states of Arunachal and the Andaman Nicobar Island, jo ki screen par bhi aap dekh rahe honge. Ek baar aapko dikha de screen pe kya likha hua hai. The Supreme Court on Wednesday allowed Arunachal Pradesh and Andaman Nicobar Islands to join the club of Sikkim Meghalaya, both of which enjoy full exemption from the court's ban on sale of liquor within 500 meters of national and state highways. Screen pe aap dekh sakte hain, isko zoom karna padega hame because ye kafi chota likha hua hai and ye aapke samne screen pe aayega bhi. Screen pe dekh sakte hain aap ki according to the Supreme Court, due to the geographical conditions in these states, Andaman and Arunachal have been exempted from the liquor ban that suggests no liquor shop or liquor sale within 500 meters of the national state highway. मतलब राष्ट्रीय और राज्य के जो हाईवेज हैं 500 मीटर के रेंज में वहाँ पर नहीं बनेगा. एंड इनसे अब ये चार स्टेट्स अब आपके पार्ट नहीं हैं. यहाँ पर एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है. ओके, अपार्ट फ्रॉम दिस पर्टिकुलर थिंग, इन द स्टेट ऑफ हिमाचल the range has been reduced to 220 meters. देखिए 500 मीटर की जो रेंज है वो तो सबके लिए है, बट वी हैव फोर स्टेट्स जो कि यहाँ पर हैं, फॉर एग्जाम्पल अंडमान, अरुणाचल, सिक्किम, मेघालय. बट फॉर हिमाचल दिस पर्टिकुलर बैन इज पार्शल बिकॉज द रेंज फॉर द स्टेट ऑफ हिमाचल इज 220 मीटर्स. वहाँ पर जो आपका रेंज रखा गया है वो 500 से कम कर कितना हो गया है? नाउ द रेंज गाइज इज 220 मीटर्स, जो कि आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं. तो वापस हम आ जाए स्क्रीन पर. Let's come back to the screen. So remember guys, four states have a complete ban, Arunachal, Andaman, Sikkim, Meghalaya. Himachal has a partial ban in which the range has been reduced from 500 to now 220. Ye do cheeze yahan par aap yaad rakhiyega. Now let's have the static Hindu shots of this headline. We are trying to have a Ferrari tempo so that we can get each and everything pretty clear. I hope ab tak aapko sab kuch clear ho gaya hoga. No ban on sale of liquor with 500 meters of national and state highways in Arunachal and Andaman. Earlier on March 31, this was uplifted from the states of Sikkim and Meghalaya.
हिमाचल के लिए ये बैन रिड्यूस हुआ है आपका 220 मीटर के लिए, और यहाँ पे ये भी कहा गया है कि इफ़ देर इज़ अ पॉपुलेशन सराउंडिंग द एरिया ऑफ 20,000 और लेस, वहाँ पर भी आप रेंज को 500 से 220 तक कर रख सकते हो। द रेंज कुड रिड्यूस टू फ्रॉम 500 टू 220 एज वेल, जो कि स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं। दैट इज़ अगैन अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। अंजलि मिश्रा, गवर्नमेंट ने ऐसा इसलिए किया है बिकॉज ऑफ ज्योग्राफिकल कंडीशंस, बिकॉज इन दैट कंडीशन द पॉपुलेशन इज लेसर इन टर्म्स ऑफ द अदर स्टेट्स पॉपुलेशन, इसलिए यहां पर ये किया गया है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं टू आर नेक्स्ट हेडलाइन। नाउ नेक्स्ट हेडलाइन दैट वी हैव इज बिटकॉइन टू बैन और नॉट। बिटकॉइन टू बैन और नॉट, ईदर वी शुड बैन 220 है विकास जी, 250 नहीं, इट इज 220 एज पर द हिंदू। ओके, सो क्वेश्चन यहाँ बनेगा, सवाल यहाँ बन रहा है कि शुड द बिटकॉइन बी बैंड और नॉट, दैट इज द क्वेश्चन। नाउ फॉर एनालिसिस, फॉर सर्वे, जब भी हम कभी सर्वे की बात करें, एनालिसिस की बात करें, रिमेंबर वी हैव टू कंपेयर, we have to have an idea about what is the status of Bitcoin in the world. World में Bitcoin को लेकर status क्या है, इसको हमें check करना पड़ेगा। So एक बार आपको screen पर दिखा दें Bitcoin to ban or not, तो एक बार आपको दिखा दें कि बाकी countries में आपका कैसा ये हालात है, what are the basic conditions in different countries guys, ये आपके screen पर अब आ जाएगा। इनमें आप देखेंगे इस पर्टिकुलर इमेज में कि कौन सी कंट्रीज़ पर में बैन है या कौन सी कंट्रीज़ में ये आपका अलाउ है। दीपक शर्मा, आई होप यू हैव जॉइंड अस लेट, वी हैव डिस्कस्ड बिटकॉइन इन डिटेल इन द प्रीवियस न्यूज़, आज डिस्कस हमने किया, एक बार आप शो के बाद देख लीजिएगा कि बिटकॉइन के बारे में। ओके, अगर इसको जूम करना पड़ेगा, इन टर्म्स ऑफ बिटकॉइन इन ऑस्ट्रेलिया इट इज़ ट्रीटेड एज अ प्रॉपर्टी, इन US अगेन इट इज़ ट्रीटेड एज अ प्रॉपर्टी, सिमिलरली इन जापान इट इज़ अ लीगल मेथड ऑफ पेमेंट, इन UK इट इज़ अ असेट और अ प्राइवेट मनी, एंड इन चाइना इट इज़ अ वर्चुअल कमोडिटी। इस समय हम अगर बात करें कि डिफरेंट कंट्रीज़ में ये क्या क्या किया गया है, तो आप देख सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया में इट इज़ ट्रीटेड एज अ प्रॉपर्टी, इन US इट ट्रीटेड एज अ प्रॉपर्टी अगैन, जापान में इट इज़ अ लीगल मेथड ऑफ पेमेंट, सिमिलरली वी हैव UK में असेट और प्राइवेट मनी, एंड चाइना में है आपका ये वर्चुअल कमोडिटी। वापस स्क्रीन पर एक बार आ जाएं, एक सवाल आ रहा है, वेल दी फाउंडर ऑफ दिस करेंसी बिटकॉइन इज सतोशी नाकामोतो, ही इज़ अ डेवलपर जिसकी पहचान नहीं हो पाई है, सतोशी नाकामोतो इज द फाउंडर, वी हैव अ वीडियो ऑफ बिटकॉइन ऑन आर चैनल, आप एक बार सर्च करिएगा हमारे चैनल पर अबाउट बिटकॉइन, यू विल गेट अ वीडियो, यू कैन गो टू द BBM प्लेलिस्ट और द GK प्लेलिस्ट इन विच यू विल फाइंड दी बिटकॉइन डिस्कशन, एक घंटे का बड़ा शो हुआ था ऑन क्रिप्टो करेंसी, उसको एक बार देख लीजिएगा क्योंकि वो सवाल यहाँ पर आएगा। सो दैट इज़ द हेडलाइन गाइस, क्रिप्टो करेंसी एज पर द अदर नेशंस दे हैव अलाउड इट, सो अकॉर्डिंग टू द गवर्नमेंट भी हमारी अब अलाउ कर रही है इस करेंसी को, गवर्नमेंट अब इसको डिस्कस करेगी। दीपश्री शंकला, येस यू हैव टू गो थ्रू इन डिटेल, वी हैव अ डिस्कशन ऑन बिटकॉइन इन आर BBM प्लेलिस्ट, गो टू द BBM प्लेलिस्ट, वहाँ पर ऑलरेडी हमने बनाए रखा है अबाउट द बिटकॉइन। नाउ लेट्स कम बैक टू द स्क्रीन एंड लेट्स शो यू द स्लाइड ऑफ दिस हेडलाइन। आप देख सकते हैं बिटकॉइन इज नीदर लीगल इलीगल इन इंडिया, द मार्केट वैल्यू ऑफ बिटकॉइन इज $100 billion, देन न्यूज़ जो है वो इसलिए है क्योंकि इट इज़ अंडर अटैक बिकॉज ऑफ टू थिंग्स, नंबर वन वॉनाक्राई रैंसमवेयर एंड पेटिया रैंसमवेयर, सिमिलरली इट इज़ प्रपोज टू बी रेगुलेटेड बाय द सेबी। एक बार स्क्रीन पे, हाँ सुप्रिया ट्यूटर एग्जाम, सुप्रिया जैन आ सकते हैं एग्जाम में। ओके, नाउ बाकी कंट्रीज़ में क्या क्या है, ऑस्ट्रेलिया में प्रॉपर्टी है, देन वी हैव इन US अगेन प्रॉपर्टी है, जापान में मेथ पेमेंट है, UK में एक प्राइवेट मनी है, और चाइना में ये एक वर्चुअल कमोडिटी है, ये स्क्रीन पर आपके यहाँ आ गया है। चांदनी दीक्षित, आई एम रिपीटिंग अगेन एंड अगेन, वी हैव अ स्पेशल वीडियो ऑन बिटकॉइन इन आर BBM प्लेलिस्ट, उसको आप देख सकते हैं, उसका लिंक हम शेयर कर देंगे, पर एक बार सर्च भी कर लो यार, वहाँ कोई दिक्कत की बात आपको नहीं होगी। दिस इज़ द हेडलाइन दैट इज़ बिटकॉइन टू बैन और नॉट, दैट इज़ द हेडलाइन दैट वी आर डिस्कसिंग। नाउ लेट्स कम to our next page, next headline guys, next headline, not the page, so we are on the same page and we are on the next headline. The next headline is on Amartya Sen. Now Amartya Sen wrote a famous book and that famous book is The Argumentative Indian. Now there is a documentary on The Argumentative Indian. जो आर्ग्यूमेंटेटिव इंडियन है उस पर एक अब डॉक्यूमेंट्री बन रही है। देर इज एन ऑपोजिशन
of usage of words like Hindutv, like Gujarat, like cow in that documentary. कुछ जो आपके terms हैं उनको लेकर यहाँ पर डिस्कस हुआ है अबाउट दिस पर्टिकुलर हेडलाइन. तो बस दिखा दें आपको स्क्रीन पर हेडलाइन क्या है. डॉक्यूमेंट्री ऑन अमर्त्य सेन लैंड्स इन सेंसर रो. सेंसर के जंगल में फंस गया है, सेंसर के चुंगल में फंस गई है ये डॉक्यूमेंट्री, जिनमें कुछ वर्ड्स हैं जैसे कि गुजरात, काउ, हिंदू, हिंदुत्व. इन वर्ड्स को लेकर देर हैज बीन ऑब्जेक्शन फ्रॉम द सेंट्रल बोर्ड ऑफ फिल्म सर्टिफिकेशन दैट इज द CBFC. उन्होंने अपोज किया है, डन बाय द वर्ल्ड फेमस डायरेक्टर, द बेस्ट डायरेक्टर ऑफ इंडिया एंड आई एम बीइंग सार्कास्टिक, दैट इज मिस्टर नेहलानी साहब. उन्होंने इसको अपोज किया है जो कि स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं. वापस स्क्रीन पर आ जाएं एंड नाउ लेट्स शो यू द स्टैटिक हिंदू शॉर्ट्स ऑफ दिस हेडलाइन, जो कि एक कंसाइज वर्जन है इस हेडलाइन का. लेट्स हैव दैट पर्टिकुलर हेडलाइन गाइस. Argumentative Indian, which is a book written by Mr. Amartya Sen, इस पर एक बन रही है documentary. The documentary is being made by Suman Ghosh and Amartya Sen. Basically, he is a very famous Indian. He had won the Nobel Prize for Economics in 1998 and he won the Bharat Ratna in 1999 and he is famous for his welfare economics. उनका मानना है कि economics, the economy should grow with development and welfare. समाज सुधार के साथ ही आपका इकॉनमी बढ़ेगा. दैट इज व्हाट इज द क्रक्स ऑफ द वेलफेयर इकोनॉमिक्स. तो ये एक बार यू शुड टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस हेडलाइन, इसको एक बार कंठस्थ आप कर लीजिएगा. प्लीज टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस हेडलाइन. आई होप यहां तक आप सबको क्लियर है ताकि हम आगे बढ़ पाए टू आर नेक्स्ट हेडलाइन. ओके, नाउ लेट्स प्रोसीड टू द नेक्स्ट पेज गाइज एंड दैट इज पेज नंबर 12. After reading a newspaper, we are on the Trumpy page, guys. It is the world page. It is also called as in our show the Trumpy page, based on the memory of Donald Trump. Memory nahi kahunga, unki yaad mein hai. Okay, Trump is in news, but that news is gossip because his son, and that is not a surprise, his son is facing a lot of trouble because of certain leaked emails and all. But us par hum nahi jayenge because wo exam mein nahi aayega. So we are on the Trumpy page, guys, and headline jo hai that is focusing on again women development, women empowerment. Iran. Now Iran is one of the most oppressive countries. Us country mein mahila uthan ya fir women empowerment ki baat nahi hoti hai, but there is a change now in Iran itself. Now for the national carrier of Iran, that is Iran Air, we have the first female CEO. Jo Iran the country hai, they have appointed the first ever female CEO of their national airline, that is Iran Air. Dekho aapko screen pe dikha de headline kya hai, wo rahi aapke samne headline, and that is the headline guys. Iran appoints female CEO to lead the airline. The leading national airline of Iran, that is Iran Air, they have now a new CEO and she is a female. Unka naam screen pe aap dekh sakte hain, her name is Farzane Sharafbani. Her name is ye screen pe aapko dikh raha hoga, that is Farazane Sharafbani. She is the CEO of this Iran Air. Wapas screen pe ek bar aa jaye. And now let's come to the slide guys. Wahan par humne bata diya aapko kya kya cheez aapko yaad karni. Let's have the slide guys. एंड ये दे आपके सामने द स्लाइड. ओके, ईरान अपॉइंट्स द फीमेल सीईओ टू लीड एयरलाइंस. ईरान अपॉइंटेड फीमेल सीईओ, उनका नाम है फराजनेह शरफबानी फॉर ईरान एयर. नाउ ईरान एयर वॉज स्टार्टेड इन द ईयर 1944. हेड क्वार्टर्स आर इन ईरान एंड उनकी जो अनुषंगी है, उनकी जो सब्सिडरी है, उसका नाम है ईरान कार्गो. नाउ इफ यू आर डिस्कसिंग अबाउट ईरान, लेट्स डिस्कस अबाउट द स्टैटिक पार्ट. ईरान कैपिटल इज तेहरान. The supreme leader, who is the supreme leader of Iran, is Ali Khamenei. The president is Hassan Rouhani. The Middle East, it is the second largest Middle East country. And Asiatic cheetah, जो कि एक चीता का एक फॉर्म है, वो सिर्फ आ जाता है ईरान के अंदर. तो ये खासियत है आपकी ईरान की. आप देख सकते हैं ईरान के पास कि ईरान के कौन बॉर्डर्स पे है. वी हैव इराक, वी हैव तुर्कमेनिस्तान, वी हैव अजरबैजान, वी हैव अफगानिस्तान, वी हैव पाकिस्तान. दीज कंट्रीज़ आपके बॉर्डर्स हैं. इट इज़ कवर्ड फ्रॉम टू साइड्स, फ्रॉम द पर्शियन गल्फ
and then from two sides we have the Persian glove from one side. ये स्क्रीन पे आप देख सकते हैं. तो मैंने मैप भी आपको दे दिया ताकि आप समझ पाएँ कि बेसिकली स्ट्रक्चरिंग क्या है ईरान की, क्यों ये इतना क्रूशल है, वाई इज़ इट सो इम्पॉर्टेंट, बिकॉज इट इज़ द सेकेंड लार्जेस्ट कंट्री इन द मिडल एशियन कंट्रीज, एंड साथ में नेबर्स कौन कौन से उसको भी एक बार देख लीजिएगा. ये इसके अलावा मेरे हिसाब से ना तो SSC में कुछ आएगा, ना तो UPSC में आएगा, ना ही कुछ आपका आएगा इन टर्म्स ऑफ दी बैंकिंग पार्ट इज वेल. सो इट इज़ एन ऑल इंक्लूसिव शो विच इंक्लूड्स ऑल द एग्जामिनेशन, वेदर इट इज़ द UPSC SSC और द बैंक इज वेल. तो आई होप आपने इसको देख लिया होगा. रियाल इज़ द करेंसी ऑफ ईरान, रियाल करेंसी है आपकी ईरान की, इस बात को आप याद रखिएगा. चलिए आगे बढ़ते हैं, लेट्स नाउ प्रोसीड टू द नेक्स्ट हेडलाइन गाइस. ओके, देन लेट्स कम टू द सेकेंड हेडलाइन गाइस. ओके, देर इज एन आर्मी आर्म फोर्स इन चाइना एंड द नेम इज PLA. नाउ PLA स्टैंड फॉर पीपल्स लिबरेशन आर्मी. फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम द वर्ल्ड्स बिगेस्ट आर्मी, that is the army of China, that is PLA, they are cutting down its size. वो जो उनका total strength है उसको वो cut down कर रहे हैं. तो एक बार आपको स्क्रीन पर दिखा दें द हेडलाइन. फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम चाइना टू डाउन साइज आर्मी इन बिगेस्ट ट्रूप कट. उनकी आर्मी का साइज है 2.3 million. यस, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं. द साइज इज 2.3 million. And if it is done, the size would be under 1 million. अगर ऐसा हुआ तो जो आपका साइज होगा, that size would be below 1 million. That is the headline from China. वापस स्क्रीन पर आ जाए. Now the question is, why are they reducing the size of the PLA? The reason is they want to increase the size of the navy and the air defense. जो उनका दूसरा एक विंग है, दैट इज़ द नेवल फोर्स एंड द एयर डिफेंस फोर्स, दे वांट टू इंक्रीज द साइज ऑफ दोज फोर्सेस. तो यहाँ से हटाया और वहाँ पर हमने एड ऑन कर दिया. दैट इज़ व्हाट इज़ द स्ट्रैटेजी ऑफ द फोर्सेस ऑफ द PLA, कि वी विल कट डाउन फ्रॉम द PLA एंड देन वील एड दोज सोल्जर्स टू द नेवल फोर्स एंड द एयर फोर्स. इसलिए यहाँ पर यह किया गया है, दैट इज़ द हेडलाइन जिसकी वजह से यह किया गया है. नाउ आई शो यू द स्टैटिक शॉट्स गाइस, जहाँ पर कि आई डिस्कस द historical facts, the static details, and also what is the current part as well. Let's have the headline and the static shots are: China will downsize its 2.3 million strong People's Liberation Army. Now it will be under 1 million. So India se kam ho jayega iska army size. They want to keep a proportion between the army and the other services. Agar hum baat karein PLA ki, PLA stand for People's Liberation Army. It was started in the year 1927. The headquarters are in Beijing. It consists of 5 professional services: ground force, navy, air force, rocket force, or strategic support force. So, iske 4 hisse hain aapke: ground force, navy, air force, rocket force, and strategic support force. Ye iske 4 hisse bhi hain, jisko aapko screen par bhi yaad rakhna hai aur dekhna bhi hai. So I'll again repeat, sir, these are the important parts. I hope iska aap screenshot le lenge. The Indian army size as suggested by one of the aspirants is around 1.3 million. I have not rectified it, but according to one of the aspirants, the size is 1.3 million. PLA full form is People's Liberation Army. Now let's proceed to the next headline, guys. There is a European country, which is one of the smallest country, that has become one of the countries to legalize gay marriage. एक कंट्री है आपकी यूरोप की, उसका नाम है माल्टा. माल्टा हैज़ बिकम वन ऑफ द कंट्रीज जिसने गे मैरिज, इफ आई यूज द वर्ड सेम सेक्स मैरिज, को अप्रूव किया है. दे हैव लीगलाइज द सेम सेक्स मैरिज एंड द कंट्री गाइज इट इज माल्टा. तो एक बार स्क्रीन पर आपको दिखा दें हेडलाइन क्या है. नाउ माल्टा टू लीगलाइज द गे मैरिज. The Roman Catholic country, that is Malta, they have approved the same-sex marriage or the legal marriage. अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि पहले जब मैरिज होगी तो उसमें होता था कि यू आर नाउ हजबेंड एंड वाइफ. अब होगा यू आर नाउ स्पाउसेस, बिकॉज स्पाउस इज अ वर्ड यूज फॉर बोथ, फॉर अ गाय एंड अ गर्ल, फॉर अ हजबेंड एंड अ वाइफ. सो नाउ बिकॉज टू गाइज कैन गेट मैरिड, सो नाउ द हेडलाइन वुड बी यू आर नाउ स्पाउसेस. जो आप जब शादी होगी एक क्रिश्चियन चर्च में,
पहले क्या था, पहले इट वुड बी यू आर नाउ हस्बैंड एंड वाइफ, सो जो कि यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। तो वापस हम आ जाए स्क्रीन पर, एंड नाउ लेट शो यू द स्टैटिक शॉर्ट्स गाइस, जहाँ पर कि इनके अलावा वो कंट्रीज कौन सी हैं, विच इज द फर्स्ट कंट्री डू सो, उसको भी यहाँ पर हम आपके सामने बात कर रहे हैं। लेट्स हैव दैट हेडलाइन ऑन द स्क्रीन गाइस, एंड द हेडलाइन इज, ये रही आपके सामने स्क्रीन पर द स्टैटिक शॉर्ट्स। ओके, माल्टा बेसिकली हैज लीगलाइज्ड गे मैरिज नाउ इन दैट कंट्री, होगा आपका यू आर नाउ स्पाउसेज एंड नॉट यू आर नाउ हस्बैंड वाइफ। द फर्स्ट कंट्री जिसने ऐसा किया था वो नीदरलैंड्स है। अच्छा, कृणाल खंगर कह रहे हैं कि आयरलैंड है, वेल अकॉर्डिंग टू विकीपीडिया, देखिए मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, मैं बिल्कुल बेबाक हूँ, मुझे कहीं और सोर्स नहीं मिला, अकॉर्डिंग टू विकीपीडिया नीदरलैंड्स वाज़ द फर्स्ट कंट्री, बट एक बार भाई चेक कर लेना कि कंट्री क्या है, मैं कंफर्म नहीं कर रहा हूँ, आई एम ओनली टेलिंग यू अ विकीपीडिया सोर्स जो कहता है कि नीदरलैंड्स इज द फर्स्ट कंट्री। कृणाल जी ने कहा कि आयरलैंड है, तो आप चेक कर लीजिएगा कि बेसिकली है क्या। मैप आपके सामने स्क्रीन पर है, मैप पे सिर्फ मार्क कर दीजिए माल्टा को, जो कि बीच में लिखा हुआ है उसको मार्क कर दें। बेसिकली माल्टा क्या है, माल्टा इज़ एन आर्किपेलागो। नाउ व्हाट इज़ आर्किपेलागो, आर्किपेलागो बेसिकली इज़ अ ग्रुप ऑफ आइलैंड्स, मतलब कई आइलैंड से मिलकर आपका बना है एक आइलैंड, दैट इज़ माल्टा। ओके, नाउ माल्टा इज सराउंडेड ऑन बोथ साइड्स बाय द मेडिटेरेनियन सी, साथ ही साथ वहाँ देख सकते हैं कई कंट्रीज़ भी हैं, फॉर एग्जांपल टर्की है, देन वी हैव इटली, देन वी हैव यमन, देन वी हैव सीरिया, तो ये सारी कंट्रीज़ आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ग्रीस है यहाँ पर, तो ये आपका इन सब के बीच में एक छोटा सा एक कंट्री है, दैट इज़ माल्टा, एंड इट इज़ वन ऑफ द स्मॉलेस्ट कंट्रीज इन द वर्ल्ड विद द हाइएस्ट डेंसिटी, ये भी यहाँ पर एक बात है। ओके, सो नाउ लेट्स कम टू आर नेक्स्ट पेज गाइस, वी कवर्ड पेज नंबर 12, एंड अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट पेज पर, लेट्स कम टू द नेक्स्ट पेज गाइस, नाउ वी आर ऑन पेज नंबर 13, ओके, वी आर ऑन पेज नंबर 13 गाइस, दिस इज द बिजनेस पेज, इट इज 13, एंड द हेडलाइन इज CPI inflation slows to 1.54% and IIP slows to 1.72%. Now CPI stands for Consumer Price Index. It is an index that checks the price change in the goods and services used by consumers. उपभोक्ता जिन वस्तुओं और सुविधाओं का भोग और उपयोग करते हैं उनका जो एक प्राइस बदलाव है उसका जो एक अनुमान लगाता है उस सूचकांक को हम कहते हैं CPI। अगेन रिपीट इन इंग्लिश, CPI स्टैंड फॉर कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, इट इज एन इंडेक्स दैट चेक्स फॉर द प्राइस चेंज इन द गुड्स एंड सर्विसेज यूज्ड बाय द कंज्यूमर्स, द बेस ईयर ऑफ CPI इज 2012। अकॉर्डिंग टू द गवर्नमेंट सोर्सेज CPI जो अब है दैट इज एट 1.54%। सिमिलरली IIP स्टैंड फॉर इंडेक्स of industrial production, I'll again repeat sir, IIP stand for index of industrial production, that is an index that analyzes the industrial activity or the pressure on the industries. IIP जो है बेसिकली ये एक सूचकांक है जो इस बात को गौर फरमाता है, इस बात को एनालाइज करता है कि कितना भार कितना प्रेशर है आपका IIP के ऊपर। I'll again repeat sir, we'll discuss IIP and CPI again this Friday, because this Friday at 3 PM we'll have the Hindu weekly review in the BBM show, in which we'll discuss in detail about all these topics which we are discussing in brief in our show, in this very show. So bilkul dekhna mat bhuliyega 3 baje the BBM show as well. Okay, now let's come back and let's show you the slide in which we've given you the details and also about the important static details of CPI and IIP. Now CPI for the month of June is at 1.54% and IIP, which is calculated for the month of May, is at 1.72%. CPI basically is a measure of change in retail prices of goods and services consumed by defined population of a group in a given area with a reference base year. The base year is 2012. Similarly, IIP is an index for India which details out the growth of various sectors in economy such as mineral, mining, electricity and manufacturing, and the base year of this particular index is 2011-12.
से रिपीट कर दूं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा. वी हैव डिस्कस्ड ऑलरेडी बट बिकॉज दे आर हैव दे आर न्यूज इन अगेन, हम डिस्कस फिर से करेंगे इसको बीबीएम शो में, दैट इज ऑन दिस फ्राइडे एट 3 PM, दैट इज टुमारो गाइस, कल इसको हम डिस्कस करेंगे डिटेल में. चलिए अब आगे बढ़ते हैं, लेट्स नाउ प्रोसीड टू द नेक्स्ट हेडलाइन गाइस. And the next headline that we have is this particular fact. Now, before discussing the headline, let me just give you the background. Bangladesh and India have agreed for JIN. Suniyega dhyan se. India and Bangladesh have agreed for a JIN. Now, what is the full form of a JIN? The full form is Joint Interpretive Notes. The full form is Joint Interpretive Notes. Now, what is a JIN? JIN akhirkar hai kya? Various countries come to an agreement. Okay? They exchange their agreements. मतलब एक कॉपी जाती है टू बांग्लादेश, एक कॉपी जाती है टू इंडिया. ओके, नाउ दोज कॉपीज हैव डेफिनेशंस, दोज कॉपीज हैव कंडीशंस अबाउट द इन्वेस्टमेंट. बात समझिएगा ध्यान से, पहले अब हिंदी में फिर इंग्लिश में. जब समझौता होता है दो देशों के बीच, चाहे वो MOU हो या फिर समझौते हो, तो जो कॉपीज हैं, जो एविडेंस, जो आपके ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं, वो ट्रांसफर होते हैं फ्रॉम वन कंट्री टू दी अदर. अब उन डॉक्यूमेंट्स में आपकी होती है भाषा, निवेशक को लेकर, निवेश को लेकर, देर आर डिफरेंट नोट्स ऑन इन्वेस्टमेंट एंड इन्वेस्टर. बाय साइनिंग द JIN, बोथ द कंट्रीज विल टुगेदर डिस्कस ऑल द टर्म्स इन ईच अदर डॉक्यूमेंट्स. जो उनके डॉक्यूमेंट्स हैं उनको मिलकर वो डिस्कस करेंगे और बताएंगे कि उस पर्टिकुलर टर्म का क्या मतलब है. They will come together and they'll discuss about the definitions, about the terms in each other's documents that they have agreed upon. So basically, a joint interpretive note is an agreement in which the countries agree to discuss on the terms mentioned in each other's documents. जो agreements में कई तरह के terms हैं, कई तरह के शब्दावली हैं, उनको डिस्कस किया जाएगा इस पर्टिकुलर चर्चा में, जो कि ये हेडलाइन कहती है. तो एक बार आपको दिखा दे हेडलाइन. द हेडलाइन इज यस वी हैव एन इंस्टीट्यूट इन पुणे गाइस, यस वी हैव द करियर पा इन पुणे, आप जा सकते हैं वहां पर. नोट फॉर बांग्लादेश JIN पैक्ट, ये हमारी यहां पर हेडलाइन है. अब हम आपको दिखा दें इसका स्टैटिक शॉट, क्योंकि मैंने बता दिया है आपको बेसिकली व्हाट इज अ जॉइंट इंटरप्रेटिव नोट. लेट्स हैव द स्टैटिक शॉट्स ऑफ दिस हेडलाइन गाइस. Bangladesh and India have given the approval for a joint interpretive note or JIN. इससे क्या होगा? इससे there would be a clarity. इससे कुछ चीजें होंगी पाक साफ, पाक नहीं होंगी, पाक साफ होंगी. जो existing agreement है India Bangladesh का, terms like investor, terms like investment, taxation कहाँ कहाँ होगा, कहाँ कहाँ नहीं होगा, इन सब पर एक क्लैरिटी होगी, इन सब पर समझाया जाएगा कि ये चीज़ें हैं क्या. श्वेता पारिक, एक बार स्क्रीन पे भैया देख लो, स्क्रीन पे हम आपको बता रहे हैं कि JIN साइन क्यों हुआ है. उमंग गुप्ता, लंबा शो नहीं है, शो एक्सॉस्टिव शो है, बात समझिए ध्यान से. दिस शो कवर्स 18 हेडलाइंस भाई, उसको समझ लो, बिकॉज दो हेडलाइंस एग्जाम में आएंगी. ओके, तो एक बार आप स्क्रीन पर दिखा दें आपको स्टैटिक शॉट्स. साथ ही साथ दिस विल प्ले एन इंपॉर्टेंट सप्लीमेंट्री रोल इन स्ट्रेंथनिंग द इन्वेस्टमेंट ट्रीटी. ये यहाँ पर एक बात है, नॉट मीन्स अप्रूवल, ये यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पार्ट भी है. ओके, नाउ लेट्स कम बैक टू द स्क्रीन गाइस, इसका आपने स्क्रीन शॉट ले लिया होगा. अब आते हैं हम नेक्स्ट हमारी हेडलाइन पर, दैट इज ऑन पेज नंबर, वन सेकेंड. ओके, दैट इज ऑन पेज नंबर 15. वी ऑल नो दैट सेरेना विलियम्स हैज़ टेकन अ सबैटिकल, वो कुछ समय के लिए टेनिस से बाहर हैं. शी इज़ प्रेगनेंट, शी इज़ एक्सपेक्टिंग अ बेबी. सो वर्ल्ड नंबर वन जो हैं वो थी, दैट वॉज सिमोना हेलेप इफ आई एम करेक्ट, एंड उसका नाम देख लीजिएगा एक बार. बट नाउ वी हैव अ न्यू वर्ल्ड नंबर वन, एक बार देख सकते हैं आप. इट इज़
प्लिस्कोवा, इसी में देख सकते हैं, कैरोलिना प्लिस्कोवा हैज बिकम द वर्ल्ड नंबर वन ऑन ट्यूजडे डिस्पाइट टम्बलिंग आउट ऑफ द विंबलडन टूर्नामेंट इन सेकेंड राउंड एंड नेवर हैविंग वन अ ग्रैंड स्लैम. शी इज नाउ द वर्ल्ड नंबर वन. शी हैज रिप्लेस्ड सिमोना हलेप हु इज नाउ एट वर्ल्ड नंबर टू. सो वी हैव अ न्यू हेडलाइन गाइस. सिमोना हलेप इज नाउ वर्ल्ड नंबर टू एंड वी हैव कैरोलिना प्लिस्कोवा. शी इज नाउ द वर्ल्ड नंबर वन इन द वर्ल्ड, जो कि स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं. एक बार आप देख लीजिएगा कि इनकी नेशनलिटीज क्या है, फ्रॉम विच कंट्री डू दे बिलोंग, बिकॉज दैट कुड बी आस्क्ड इन एग्जामिनेशन. तो एक बार देख लीजिएगा कि फ्रॉम विच कंट्री डू दिस बिलोंग. चलिए आगे बढ़ते हैं, लेट्स नाउ प्रोसीड टू द नेक्स्ट हेडलाइन गाइस. आफ्टर दिस लेट्स कम टू द नेक्स्ट पेज. One second. Next page we have is page number 18. Okay. There was a famous author in the early 18th century. His name was Henry David Thoreau. Me being a bibliophile, मैं क्योंकि books पसंद करता हूँ, his book is one of my favorites. The author is Henry David Thoreau. 200th birth anniversary was celebrated in US, was celebrated in US, and on that event, a stamp was also issued by the US Postal Service. So, headline dikhate hain aapko screen par, ye rahi aapki pehli headline. The postage stamp marks Thoreau's 200th birthday anniversary. 200 साल हो गए हैं इनको पैदा हुए और उनकी याद में दे इज नाउ अ पोस्टेज स्टैम्प जिसको लॉन्च किया है बाय द यूएस पोस्टल सर्विस. ये स्क्रीन पर आप देख सकते हैं. वापस एक बार स्क्रीन पे आ जाएं. आई अगेन रिपीट गाइस, याद रखिएगा हेनरी डेविड थोरो वॉज एन ऑथर एंड हिज फेमस बुक इज वॉल्डन. याद रखिएगा उस बुक का नाम है वॉल्डन, दैट इज WALDEN, दैट इज द हेडलाइन. ये हमारी यहाँ पर हेडलाइन है. चलिए अब आते हैं नेक्स्ट हेडलाइन पर गाइस. याद रखिएगा द बुक नेम इज वॉल्डन, दैट इज द नेम ऑफ द बुक. एंड नाउ लेट्स कम टू द सेकंड लास्ट हेडलाइन. एक सवाल आ रहा है कि सर व्हाई हैव वी टेकन सो हेडलाइंस, बिकॉज इतनी हेडलाइंस हैं. वी आर ट्रांसपेरेंट एट Adda247, वी वांट एवरी हेडलाइन टू बी डिस्कस्ड. नाउ लेट्स कम टू द लास्ट हेडलाइन गाइस, सेकंड लास्ट हेडलाइन, एंड दैट इज ओके. साइंटिस्ट डिस्कवर द स्मॉलेस्ट स्टार नोन. साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया है सबसे छोटा सितारा, एंड दैट इज द EBLM J0555J0557AB. ये सबसे छोटा सितारा है ऑफ द एंटायर यूनिवर्स. स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, इट इज अबाउट 600 लाइट ईयर्स अवे. तो ये रहा हमारा सेकेंड हेडलाइन गाइस, स्क्रीन पे आपके आप देख सकते हैं. मर गए हैं भाई, 2 साल हो गए, वो जिंदा कहाँ से रहेंगे. Okay, so the smallest star in the world has been discovered, in the universe has been discovered, and that is, iska naam dekh lijiyega, it is EBLM J0555 57AB. ye hamari yahan par, that is the smallest star known to the scientist. ye ek important part hai, isko ek baar aap dekh lijiyega. now let's come to the last headline guys, and the last headline is wo inke upar hai. pehle isko dikha de bhai, ye hai kaun. okay, who is he, that is our last headline guys. screen pe aa jayega aapke the headline, who is this particular guy. screen pe aapko naam inka dikh raha hoga. well, his name is Pico Taro, and he is a comedian. he sang a very very famous song the previous year. inka song ka famous was, song ka naam ever dekh lijiye, the name is pen pineapple apple pen. That is what is the name of the song, and inka naam hai Pico Taro. He has now given UN a new song. Is headline ko aapko padhna hai. We have a singer, inka naam hai Pico Taro, and he has sang the song, that is pen pineapple apple pen song, which was complimented by Justin Bieber himself. and is headline ko ek baar aap padh lijiyega, that is again a pretty important headline. चलिए इसी के साथ वी कम टू द एंड ऑफ द हेडलाइंस गाइस. लेट शो यू नाउ द पेज नंबर्स, एंड दीज आर द पेज नंबर्स गाइस. ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर, 1, 2, 5, 7, 10, 12, 13, 15, 18, दीज आर द पेज नंबर्स. अब दिखा दें जल्दी से इनको हम हमारी हेडलाइंस. लेट्स हैव द हेडलाइंस गाइस, एंड ये रही आपके सामने. इंडिया चाइना ट्रेड टॉक डेडलॉक्ड, बिटकॉइन ट्रेड में कम अंडर सेबी, पनवर टेक्स चार्ज एज स्किल यूनिवर्सिटी. देन वी हैव AP असेंबली बिल्डिंग शुड बी इंस्पायर्ड बाई कोहिनूर. ओनम सेलिब्रेशन इन केरला फ्रॉम September 3. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज पर. नेक्स्ट पेज
ओके, नो लिकर बैन फॉर अरुणाचल अंडमान, बिटकॉइन टू बैन और नॉट टू, देन वी हैव डॉक्यूमेंट्री ऑन अमृत सेन लैंड सेंसर रो, देन वी हैव नेक्स्ट हेडलाइन पे आते हैं, ओके नेक्स्ट हेडलाइंस, यस Iran appoints female CEO to lead airline. China to downsize army biggest troop. Then let's come to the next page. Next headline, pe guys. Okay. Now Malta to legalize gay marriage. Then we have CPI inflation slows to 1.54%. IIP at 1.72%. Then next aate hain next page par. Aap sab iska screenshot le lijiye. Okay. A nod for Bangladesh, GIA pact. Then we have Pliskova is a new world number one after Halep's loss. And next headline. Postage stamp marks Toro's 200th birthday anniversary. Scientists discover smallest star known. Aage badhte hain last headline par. And last headline, guys. That is Pen Pineapple Apple Pen singer gives you a new song. And now let's come to our last slide, guys. The slide is this. Be strong when you are weak. Be brave when you are scared. Be humble when you are victorious. And be a badass every day. That is the mantra given by a certain individual. Be strong when you are weak. Be brave when you are scared. Be humble when you are victorious. And be badass every day. That is the last of our slides. Thank you so much to be with us in this particular show. We'll meet you tomorrow. That is Friday with the Hindu current affairs quiz. And also the Hindu weekly awareness show at 3 p.m. as well. This is Kush Pandey signing out. And again, a very happy birthday to Bhumi as well. Because she has her birthday. Peace out.